घने जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा तालाब था। सुबह होते ही वहां रंग बिरंगे पक्षी इकट्ठा हो जाते। उन्हीं में एक था मोर, नाम था इंद्र। उसके पंख बेहद सुंदर थे और उसे उन पर बहुत घमंड था। हर सुबह वो तालाब के किनारे नाचता और जोर से बोलता, देखो मेरे जैसे रंग किसी के पास नहीं, मैं ही इस जंगल की शान हूं। जंगल के सारे बच्चे ताली बजाते, कुछ उसकी नकल करते, कुछ उसकी तस्वीर मिट्टी पर बनाते। इंद्र और ज्यादा इतराने लगा। उसी तालाब के पास एक छोटी सी मधुमक्खी रहती थी, नाम था मधु। वो चुपचाप फूलों से रस इकट्ठा करती, छत्ते में शहद जमा करती और किसी को परेशान नहीं करती। जब भी इंद्र उसे देखता, हंसकर कहता, अरे छोटी सी मधुमक्खी, तेरे पंखों में न रंग न शोभा, दिन भर मेहनत ही तो करती रहती है, जंगल को क्या पता तू है भी या नहीं। मधु बस मुस्कुरा देती और कहती, इंद्र भैया, हर कोई ताली के लिए नहीं जीता, कुछ लोग काम के लिए भी जीते हैं। इंद्र हंसकर पंख झटक देता, काम वाम तू ही कर, मैं तो बस चमकने के लिए पैदा हुआ हूं। कुछ महीनों बाद जंगल में भयानक सूखा पड़ गया। बादल आते पर बारिश नहीं होती। फूल मुरझाने लगे, फल कम हो गए, तालाब का पानी भी घटने लगा। अब जब छोटे जानवर खेलने आते तो उनके हाथ में न फल रहते न रसदार फूल, वे भूखे और उदास दिखते। इंद्र ने नाचने की कोशिश की, पर कमजोरी से उसके पंख भी पहले जैसे ना फैल पाए। सबकी आंखों में उसके लिए पहले जैसा उत्साह नहीं था। एक दिन छोटी गिलहरी ने धीरे से कहा, इंद्र भैया, आपका नाच तो अच्छा है, पर इससे हमारा पेट नहीं भरता। इंद्र पहली बार चुप हो गया। उधर मधु और उसकी साथी मधुमक्खियां थोड़े थोड़े फूल ढूंढ ढूंढ कर रस इकट्ठा कर रही थीं। उन्होंने तय किया कि इस कठिन समय में वे अपना कुछ शहद जंगल के छोटे बच्चों में बांटेंगी, ताकि उन्हें थोड़ी ताकत मिल सके। मधु ने इंद्र को भी देखा, जो पेड़ के नीचे चुपचाप बैठा था। वो पास आई और बोली, इंद्र भैया, ये लो थोड़ा शहद, मीठा है, ताकत देगा। इंद्र ने शर्मिंदा होकर पूछा, मैंने तो हमेशा तुम्हारा मजाक उड़ाया, फिर भी तुम मदद कर रही हो। मधु मुस्कुराई, जब जंगल हमारा है तो दुख सुख भी हमारा ही है। पंखों की सुंदरता से पेट नहीं भरता, पर मेहनत से भरा छत्ता कई पेट भर सकता है। धीरे धीरे बारिश वापस आई, जंगल फिर से हरा भरा हो गया। इस बार जब आसमान में बादल गड़गड़ाए, इंद्र ने नाचते हुए ऊंची आवाज में कहा, जंगल की असली शान सिर्फ मेरे पंख नहीं, इस छोटी मधु जैसे मेहनती दोस्त भी हैं, जो बिना दिखावे के सबका सहारा बनते हैं। अब वो जब भी नाचता, मधुमक्खियों और दूसरे छोटे मोटे काम करने वाले जानवरों का नाम लेकर उनकी तारीफ करना नहीं भूलता। सीख, जो ज्यादा चमकता है वो हमेशा सबसे ज्यादा काम का हो जरूरी नहीं। असली सम्मान उन लोगों का होता है जो चुपचाप बिना दिखावे के सबका भला करते रहते हैं।